Good afternoon, students. In previous video, we had discussed about grammar. Okay. Now we will discuss about our textbook, and we are going to start our first chapter. Okay. Chapter number first. Why evergreen trees never lost their leaves. Okay, why? This is the WS words. Okay, and why evergreen trees? That trees is a plural form. Tree, singular noun, and trees, plural noun. Okay, why evergreen trees never lost their leaves? And that their is one type of pronoun. Okay, why evergreen trees never lost their leaves? This is the title of our first chapter. Okay, there is what warm up. Okay, and now this is the one story of birds, and this is a very small birds. Okay, actually that birds is very interesting, and that birds tell something about that trees. Okay, so we are going to start from first line. Read this story about a lost little birds that was very afraid. You know about that? Read this story. Okay, means we have to read that story properly. Okay, and that story related about that little birds who was lost in forest that was very afraid. Okay, that birds is afraid in difficult condition, in that condition. Okay, so let us start our story. Winter was coming and all the birds were flying to a warmer place. All birds choose a particular place for their nest and leave a proper place. Like that, in this condition, in this story, I describe about that birds who was went one place to another place, which goes one place to another place. That birds want to go one place to another place. Okay, hurry up, winter is almost here. We have got a long way to go. There is some birds. One bird said to another bird about atmosphere. Okay, means about what? Hurry up, winter is almost here. We have got a long way to go. That one bird said to another bird, we have to go. We have to go now from that place to another place to live, because winter is almost here. Means यहाँ पर winter आया है, इसलिए हमको यहाँ से जाना होगा. That another bird replied, is everyone ready? Let's go. Is everyone ready? This is the verbal question, and let's go. Okay, let's go. We are, means यहाँ पर जो another means birds है वो कह रहा है कि is everyone ready? Means सभी ready है क्या? Let's go. चलो चलते हैं. We are ready. Let's go south. That small little birds said, we are ready. Let's go south. Means हम दोनों, means हम सभी ready है. Let's go south. That this is the communication among birds. Okay, to change one place to, I mean, go to one place to another place.
ओके अवर नेक्स्ट पेज इज वन लिटिल बर्ड हैड ब्रोकन हिज विंग एंड कुड नॉट कीप अप विथ द अदर्स ही लेज अलोन इन अ कोल्ड फॉरेस्ट ओके इन दिस थ्री लाइन्स दैट थ्री लाइन्स सेड टू वन लिटिल बर्ड हैड ब्रोकन हिज विंग्स एंड कुड नॉट कीप अप विथ द अदर्स ही ले अलोन इन अ कोल्ड फॉरेस्ट That one bird means that little bird had broken his wings, okay, and he could not fly properly, okay, means he could not keep up with other birds, that's why he lay alone in a cold forest. Means यहाँ पर क्या हुआ है कि ये जो little birds है उसके जो wings है वो broken हो गए हैं And could not keep up with others. He lay alone in a cold forest. Means यहाँ पर उसके जो wings है broken हो चुके हैं इसीलिए वो जो बाकी के means birds है उनके साथ वो जा नहीं सका और वो वहाँ पर ही रह गया He lay alone in a cold forest. Means वहाँ पर जो cold forest था उधर वो रह गया Okay, next. Oh no, they have left me behind. What shall I do? Maybe I can ask the trees of the forest to help. That little birds say, Oh no, the birds means they have left me behind. And they discuss to himself, it discuss to itself. What shall I do? That birds ask him. That birds ask one question to itself. What shall I do? Maybe I can ask the trees of the forest to help me. Okay, I am very difficult condition, and I thought I will ask some question to that trees. Means यहाँ पर वो जो लिटिल बर्ड्स है वो कह रहे हैं कि जो अदर बर्ड्स है वो तो चले जा चुके हैं अब मैं क्या करूं मे बी आई कैन अस्क ट्रीज मीन्स मैं अभी जो ट्रीज है उनको कुछ मीन्स हेल्प लिए यहाँ पर पूछ सकता हूँ फॉरेस्ट में जो हेल्प करने वाले ट्रीज है मीन्स वो जो ट्रीज है उस ट्रीज को मैं पूछ सकता हूँ मीन्स Maybe I can ask the trees. Okay, next. The little birds decide to approach the birch trees. Okay, this is one type of trees. Birch trees. Trees. Okay. So, वहाँ पर जो little birds है वो trees जो birch नामक जो trees है वहाँ पर गया और बोला Beautiful birch tree, my wings is broken and my family has flown away. May I live among your branches till they come back for me. Okay, that small birds told that trees, please, trees, give me some place to rest. Okay, because my family has gone flown away. Okay, and may I live among, means can I live? Can I live in your branches? Okay, till they come back for me. Means वहाँ पर जो birds हैं, वो birds trees को कह रहे हैं कि मेरी जो family है, वो family जो बहुत दूर जा चुकी है, तो वो वापस आने तक मैं आपके जो branches है, उसमें रह सकता हूँ क्या? ऐसा question पूछा? May I live? Among your branches till they come back for me. मैं जब तक वो मेरे लिए वापस नहीं आएंगे तब तक मैं इसमें रह सकता हूँ क्या आपके branches में रह सकता हूँ क्या Okay, branches. Branch is a singular noun and branches is a plural noun. Okay, so that trees
गिव रिप्लाई टू रिप्लाई वी ऑफ द ग्रेट फॉरेस्ट हैव अवर ओन बर्ड्स टू हेल आई कांट डू एनीथिंग फॉर यू दैट फॉरेस्ट गिव रिप्लाई टू दैट लिटिल बर्ड्स नो एक्चुअली फॉरेस्ट हैव अवर ओन बर्ड्स टू हेल आई कांट डू एनीथिंग मीन्स आई कैन नॉट हेल टू इन दिस कंडीशन ओके मीन्स यहाँ पर जो ट्रीज है ट्रीज बर्ड्स को कहता है कि नहीं हमारे पास जो बर्ड्स है मीन्स हमारे जो फॉरेस्ट है उसमें ही जो ऐसे बर्ड्स है जिनकी हम हेल्प करते हैं ओके आई कांट डू एनीथिंग फॉर यू मीन्स तुम्हारे लिए मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ आई कांट डू एनीथिंग फॉर यू तुम्हारे लिए मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ नेक्स्ट द लिटिल बर्ड्स वॉज अपसेट मीन्स ये जो लिटिल बर्ड्स है वो क्या हो गया अपसेट हो गया परहैप्स द ब्रीक बीच इज नॉट स्ट्रांग इनफ आई विल अस द ओ आई विल बी ही विल बी स्ट्रांगर ओके दैट लिटिल बर्ड्स सेड टू इटसेल्फ ओह दैट ब्रीक birch is not mean that is one type of trees okay is not strong enough okay I will ask oak I will be stronger he will be stronger mean that another words is very stronger according to that little birds means वहाँ पर वो जो little birds है वो कहता है perhaps the birch is not strong enough means ये जो birch नामक जो ट्रीज है वो स्ट्रांगर नहीं है मुझे ओक नाम की जो ट्रीज है उसको पूछना पड़ेगा पूछूंगा आई विल बी स्ट्रांगर ही विल बी स्ट्रांगर मीन्स दैट ओक ट्रीज इज मोर स्ट्रांगर देन बीच ट्रीज ओके अकॉर्डिंग टू दैट इंफॉर्मेशन ओके देयर इज वन वर्ड्स occurs means fruits of the oak trees this is the one type of fruits and that fruits of the oak trees okay now next page means next point the little birds decide to approach the birch sorry this is our point he then spoke to the oak tree after that little birds told that oak trees oh great oak tree you are so strong will you let me live on your branches till my family comes back in spring okay so there is one means that little birds said that oak trees oh trees you are very stronger than another trees okay so please give me some place in your branches to live okay and after that when my family came back here I will go with my family okay so means yahan par jo little birds hai wo keh raha hai ओक ट्री आप तो बहुत स्ट्रांग हो मीन्स आपके जो ब्रांचेस है उसमें रहने के लिए मुझे जगह दो जब तक मेरी फैमिली स्प्रिंग जो सीजन है उसमें वो पूरे की पूरी उसकी फैमिली वापस आने तक मुझे रहने के लिए आपके ब्रांचेस में रहने के लिए जगह दो ओके तो दैट ओक ट्रीज गिव अ रिप्लाई टू दैट स्मॉल लिटल birds okay that's a long time little birds who knows what you will get up to in that time you will probably eat up all my occurrence okay that oak tree give reply that little birds oh this is very long time okay and in this meanwhile you eat some fruits means occurrence
ओके मीन्स यहाँ पर जो ट्रीज है वो जो स्मॉल लिटिल बर्ड्स है उसको कह रही है कि यहाँ पर जो टाइम है मीन्स वहाँ पर आप जो बोल रहे हो जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा है मीन्स इस टाइम में आप क्या कर सकते हो मीन्स आप खाओगे मेरे जो फ्रूट्स है उसे अकरंस कहते हैं वो आप खाओगे ऐसा वो कौन बोला ऐसा ओक ट्री बोला ओक ट्री ओके ना नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज नेक्स्ट पेज द लिटिल बर्ड्स वाज पजल व्हाट शुड ही डू नाउ ही देन वेंट टू द विलो बर्ड्स हु ड्रीम herself up proudly to face the birds. Okay, means यहाँ पर क्या होता है वो जो little birds है वो क्या होता है birds means confused होता है अब मैं क्या करूँ और अभी वो जो willow नामक trees है वहाँ पर जाता है और वहाँ पर who dreams herself up proudly to face the birds. Okay, there is one some information about that birds. A gentle willows, my wings is broken and I couldn't fly south with my family. May I live in your branches to keep warm from the north wind. Okay, that wind flow from that north side and that little birds say to the trees, please give me some place. Please give me some place for your branches to live. Okay, means वहाँ पर जो little birds है वो willow नामक जो trees है उनको कह रहा है कि मेरे जो birds wings है वो क्या हो चुके हैं broken हो चुके हैं means मैं अभी south के जो place है उधर मैं जा नहीं सकता okay तो मुझे थोड़ी सी Miss, may I live in your branches to keep warm from the north winds? मैं रह सकता हूँ क्या यहाँ पर आपके branches में? That willow trees replied, Do I know you? We willows never talk to a stranger. Leave me alone. That willow trees replied that to that small little birds. Do I know you? Okay, you are a stranger birds and that trees. There is one speciality of that trees, and that trees means willow trees never talk to stranger. Okay, please leave me alone. Means वहाँ पर जो विलुप्त नामक ट्रीज है वो क्या कहते हैं मैं आपको जानता हूँ क्या और स्ट्रेंजर जो पर्सन है बर्ड्स है थिंग्स है ऐसे को ये जो ट्रीज है हम उनको डिस्कस नहीं करते लीव मी अलोन प्लीज मुझे मिस लीव मी अलोन मुझे अकेला रहने दो नेक्स्ट द बर्ड्स वाज ट्रूली हर्ट ब्रोकन कोल्ड And lonely, he began to fly away as fast as he could. Okay, now that bird was truly heartbroken because he went each and every plant, means many trees, told to his condition, but no one came front to help to that little bird. That's why he is very upset. Okay, means यहाँ पर क्या हो चुका है और वो he began to fly away as fast as he could. Okay, he tried to fly. He tried to fly in the sky as fast as. Okay, means वहाँ पर वो जो birds है वो birds क्या होता है उसे बहुत बुरा लगता है क्योंकि वहाँ पर वो
जितने भी ट्रेस के पास गया है उनको बोला है कि मुझे थोड़ा सा प्लेस दो, मुझे ब्रांचेस पर रहे हैं, तो किसी ने भी इसको अच्छा रिप्लाई नहीं दिया, इसलिए ही बिगन टू फ्लाई अवे हैज फास्ट हैज ही कुड। मीन्स उसमें जितनी एबिलिटी है, कैपेसिटी है, उतनी वो क्या करता है, फ्लाई करने की कोशिश करता है, बिगन टू फ्लाई अवे। ओके नेक्स्ट, नो वन वांट मी, माई विंग्स इज ब्रोकन एंड आई हैव नो फियर टू गो। ओके यहां पर एक ये जो वर्स है, ये पॉइंट हम सबसे पहले लेंगे। वेयर आर यू गोइंग लिटिल बर्ड्स, दैट ट्रीज सेड दैट लिटिल बर्ड्स अस वन क्वेश्चन, वेयर आर यू गोइंग लिटिल बर्ड्स, दैट लिटिल बर्ड्स रिप्लाई नो वन वांट टू मी, माई विंग्स इज ब्रोकन एंड आई हैव नो वेयर टू गो, आई डोंट नो अबाउट माई सेल्फ, नो वन मीन्स नो वन वांट मी, माई विंग्स इज ब्रोकन एंड आई हैव नो वेयर टू गो, आई हैव नो वेयर टू गो। मीन्स वो लिटिल बर्ड्स कह रहे हैं कि नो वन वांट टू मी, मीन्स किसी को भी मुझे, कोई भी मुझे सहारा नहीं दे रहा, कोई भी मुझे ऐसा नहीं कह रहा कि हमारे ब्रांचेस पर रहे तो रहो। ओके क्योंकि मेरे जो विंग्स हैं वो ब्रोकन हो चुके हैं, आई हैव नो वेयर टू गो। ओके नेक्स्ट, वेयर आर यू, मीन्स यहाँ पर वो क्वेश्चन पूछता है। ओके यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये पॉइंट देखो, द इसके बाद मीन्स यहाँ पर जो ट्रीज है उसको कोई क्वेश्चन पूछता है, वेयर आर यू, आप कहाँ पर जा रहे हो, वहां पर लिटिल बर्ड्स ने रिप्लाई दिया। अब यहाँ पर ये पॉइंट देखो, द लिटिल बर्ड्स लुक्ड अराउंड, इट वाज स्प्रूस ट्री टॉप, मीन्स वहां पर उसने देखा कि वहां पर स्प्रूस नामक जो ट्रीज है वो बोल रहा है आई डोंट नो वेयर आई एम गोइंग, द ट्रीज हैव टर्न मी अवे एंड आई एम कोल्ड एंड हंग्री। मीन्स वहां पर आई डोंट नो मीन्स मुझे ही पता नहीं, वेयर आई एम गोइंग मीन्स मैं कहां पर जा रहा हूँ मुझे ही पता नहीं, द ट्रीज हैव टर्न मी अवे एंड आई एम कोल्ड एंड हंग्री। मीन्स वहां पर मुझे ही पता नहीं मैं कहां जा रहा हूँ, और ट्रीज हैव टर्न मी अवे मीन्स किसी ट्री को, सभी जो ट्रीज है मुझे रिफ्यूज किया है, मीन्स मुझे नहीं बोला है। ओके एंड आई एम कोल्ड एंड हंग्री। ओके सो हैव दे, वेल यू कैन लिव ऑन माई वॉर ब्रांचेस ऑल विंटर इफ यू वांट टू। मीन्स यहाँ पर स्प्रूस नामक जो ट्रीज है वो ट्रीज रिप्लाई देती है लिटिल बर्ड्स को कि उन्होंने ऐसा किया, वेल नो प्रॉब्लम, तो आप जितना टाइम आपको रहना है आप उतना टाइम मेरे ब्रांचेस में रह सकते हो, वॉर ब्रांचेस। ओके मीन्स वॉर ब्रांचेस मीन्स वहां पर आप जितना चाहिए उतना आप रह सकते हो। ओके देन नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पेज, द लिटिल बर्ड्स वॉज रिलीव्ड, द पाइन एंड जूनिपर ट्रीज ज्वाइन द स्प्रूस ट्री टू हेल्प द लिटिल बर्ड्स। ओके देयर इज अनदर ट्रीज ऑल्सो, ओके एंड दैट अनदर ट्रीज टोल्ड टू दैट बर्ड्स, ओके वी ऑलवेज विथ यू, डोंट वरी अबाउट दैट। ओके मीन्स वहां पर उन्होंने कहा लिटिल बर्ड्स वॉज रिलीव, द पाइन एंड जूनिपर नाम जो ट्रीज है वो भी वहां पर ज्वाइन हो गए स्प्रूस के साथ, मीन्स उसको हेल्प करने के लिए, किसको, लिटिल बर्ड्स को हेल्प करने के लिए वो भी रेडी हो गए। माय ब्रांचेस आर नॉट वेरी थिक बट आई एम बिग एंड स्ट्रांग एंड आई कैन प्रोटेक्ट यू फ्रॉम नॉर्थ विंड। मीन्स वहां पर जो बर्ड्स वहां पर जो ट्रीज थी उन्होंने कहा कि माई ब्रांचेस आर नॉट वेरी थिक, मीन्स वहां पर मेरे जो ब्रांचेस है वो थिक नहीं है,
आई एम बिग मीन्स मैं बड़ा हूँ, पर जो ब्रांचेस है वो ठीक नहीं है। एंड स्ट्रांग, मैं अभी स्ट्रांग भी हूँ और बिग भी हूँ पर ब्रांचेस मेरे बड़े नहीं है। आई कैन प्रोटेक्ट यू फ्रॉम नॉर्थ वाइंड, जो नॉर्थ वाइंड से जो हवाएं चलती है उसे मैं प्रोटेक्ट आपकी कर सकता हूँ। आई कैन पॉसिबिलिटी एबिलिटी शो दैट कैन वर्ड्स एंड अनदर वर्ड्स अनदर वर्ड्स ट्री से आई कैन हेल्प टू यू कैन ईट माई डिलीशियस हेल्दी बेरीज ऑल विंटर लॉन्ग। That another trees told that small little birds, don't worry, you will eat my delicious foods, means that berries all winter long. Okay, don't worry about that. जो दूसरा जो trees था वो भी I can बोल रहा है birds को I can help, means मैं आपको help कर सकता हूँ, मैं भी आपको help कर सकता हूँ। You can eat my delicious healthy berries all winter long. जो winter season है उसमें आप जो मेरे delicious berries है वो आप खा सकते हो, no problem. Okay. तो उस पर birds ने reply दिया, thank you, dear friends. Okay. Thank you, dear friends. Okay. Here the other trees. Other trees looked on and talked among themselves. Other trees discussed to each other, means among that those trees, I will never have anything to do with a stranger. Okay, that trees told, this is a stranger birds and I cannot do, I cannot help to stranger birds. Means वहाँ पर वो जो trees है वो कह रहेगी I will never have anything to do with stranger. Means जो stranger birds होते हैं उनके लिए मैं कुछ भी नहीं कर सकता। इसके बाद ये जो birds है ये birds बोलता है I wouldn't give me my occurrence away to anyone. इसका मतलब occurrence का मतलब क्या होता है, this is one type of fruits and that fruits is belong to that oak trees. Okay. तो यहाँ पर oak trees क्या कहती है I wouldn't give me my occurrence away to anyone, means किसी को भी मैं मेरा जो occurrence trees है fruits है मैं किसी को नहीं दूंगी। I would not have any strange birds on my bough means branch. Okay, this is a similar words of branch. Okay, means किसी जो stranger birds है उसको means मेरे branches पर नहीं है bough पर नहीं है रहने नहीं दूंगी। Okay. Next point, this is our next point. Now, North Wind wanted to touch the trees in the forest with his cold hand, but Frost King had other plan. यहाँ पर क्या हुआ है कि जो North Wind है उनको wanted to touch the trees in the forest with his cold hand. वो जो cold hand है उसे जो forest के जो trees है उनको touch करना था, but Frost King had other plan. जो King जो फ्रॉस्ट किंग है उन्होंने हैड अदर प्लान, उन्होंने एक प्लान किया, क्या किया देखो, इट इज टाइम फॉर यू टू गो टू वर्क माय सन दैट सेड दैट फ्रॉस्ट किंग सेड दैट ही सन इट इज टाइम मीन्स अभी वो टाइम हो चुका है आपका जाने का, मीन्स तुम्हारा जाने का टाइम हो चुका है माय सन। मे आई टच एवरी लीफ इन द फॉरेस्ट मीन्स ये जो है ये वाइन है तो वाइन कह रहा है मे आई टच एवरी लीफ इन द फॉरेस्ट, जो फॉरेस्ट में जितने भी लीफ है उसको मैं टच करूं, कर सकता हूं क्या? ओके, नो दैट फ्रॉस्ट किंग रिप्लाई नो द ट्रीज दैट हैव बीन काइंड टू द लिटिल बर्ड्स विद द ब्रोकन विंग्स मे कीप देयर लीव्स। ओके, that Frost King replied that no this is wrong. Okay, this is wrong means which tree show a kindness to that little means little birds may keep their leaves means वहाँ पर उन्होंने कहा कि जिस trees ने वो जो little birds है उसके जो birds broken हो चुके हैं उसको
उसके साथ अच्छा बर्ताव किया, उनके ट्रीज को आपको कुछ भी नहीं करना है, ओके ऐसा कहा। ओके नेक्स्ट नेक्स्ट पेज, इन द मॉर्निंग द बीच ओक एंड विलोज फाउंड देयर शाइनिंग ग्रीन लीव्स लाइंग लाइंग। ओके इस वहां पर क्या हुआ, मॉर्निंग के मॉर्निंग में बीच ओक और विलो के जो देयर शाइनिंग ग्रीन लीव्स है, जो शाइनिंग थे ग्रीन थे, वो क्या हो गए हैं, जमीन पर ग्राउंड पर ऑन द ग्राउंड। ओके इस वहां पर ग्राउंड पर नीचे गिर गए। फॉर नॉट वाइट हैड कम इट नाइट एंड टच देम विद हिज आईज हैंड। जो मिस देयर इज मिस नॉट वाइट केम देयर एंड टच देम विद हिज आईज हैंड। जो उसका आईज हैंड है उसे उन्होंने क्या किया, टच किया द स्प्रूस द, इसलिए वो जमीन पर गिर गए। किस किस कहते हैं, बीर्स के ओके और विलोज के। ओके नेक्स्ट पॉइंट, द स्प्रूस द पाइन एंड द जूनिपर वेयर लेफ्ट ग्रीन ड्यू द टू देयर काइंडनेस टुवर्ड द हेल्पलेस लिटिल बर्ड्स। ओके फर्स्ट ऑफ ऑल स्प्रूस टोल्ड दैट लिटिल बर्ड्स ओके यू कैन लिव इन माय ब्रांचेस इजीली। ओके डोंट वरी अबाउट दैट। ओके आई विल हेल्प टू यू इन डिफिकल्ट कंडीशन एंड आफ्टर दैट पाइन एंड जूनिपर ऑल्सो टोल्ड दैट लिटिल बर्ड्स। ओके दैट्स व्हाई दैट आइस हैंड मीन्स दैट नॉर्थ वाइंड कैन नॉट टच दियर्स ग्रीन शाइनिंग ट्रीज लीव्स। ओके मीन्स वहां पर क्या हुआ है कि जो स्प्रूस नामक जो ट्रीज है उन्होंने बोला लिटिल ट्री को आप रह सकते हो ब्रांच में, नो प्रॉब्लम। उसके बाद पाइन और जूनिपर भी क्या किया, लिटिल बर्ड्स को कहा कि आप नो प्रॉब्लम आप भी रह सकते हो, मीन्स आप फ्रूट्स भी खा सकते हो रह भी सकते हो, नो प्रॉब्लम। ओके और उसको प्रोटेक्ट हम कर सकते हैं ऐसा लिटिल बर्ड्स को कहा। ओके एंड टू दियर और उन्होंने काइंडनेस उनको बोला कि डोंट वरी अबाउट दैट टू आर द हेल्पलेस लिटिल बर्ड्स और उसको सहायता की हेल्प किया दैट ट्रीज हेल्प टू लिटिल बर्ड्स and that's why that's why that north wind cannot touch their leaves. Okay this is very interesting story. Okay and that that little birds live easily in that branches of that trees and the tree is spruce pine and juniper. Okay this is very interesting story student, listen now we will discuss about our question with answer in next video. Okay